Dear friends, the time has come to fill your detailed application form because deadline given by UPSC is 12th July. You have to fill this form between 3rd July to 12th July and 6 p.m. 12th July, 6 p.m. Now, if you haven't filled this form till now, you have to fill this on the urgent basis. Now, let's see how to fill this form. Wo dekhte hain ki kaise is form ko fill karna hai. Now, what are the sections in this? जो आपको फिल करना है, फॉर एग्जाम्पल पर्सनल इंफॉर्मेशन, एग्जामिनेशन इंफॉर्मेशन, एजुकेशनल इंफॉर्मेशन, पेरेंटल इंफॉर्मेशन, एम्प्लॉयमेंट इंफॉर्मेशन, एंड यू हैव टू अपलोड द डॉक्यूमेंट्स एंड देन यू हैव टू डू द पेमेंट. ₹200 होता है एंड फॉर डिफरेंट कैटेगरीज द फीस इज देयर एंड फाइनल सबमिशन इज डन. नाउ विथ रिस्पेक्ट टू दिस, वी ऑल नो दैट द टाइमलाइन गिवन बाय यूपीएससी इज बिटवीन 3rd जुलाई टू 12th जुलाई, 6 p.m. और मैं ये कहूंगा कि आप ज्यादा आप वेट मत करिए कि मैं 12th जुलाई को ही फॉर्म भरूंगा, बिकॉज ऑन दैट वेरी डे व्हाट हैपेंस कि ये जो वेबसाइट होती है यूपीएससी की वो डाउन, सर्वर डाउन हो जाता है. तो कोशिश करेंगे कि 12 जुलाई को तक स्ट्रेस नहीं करेंगे, आज या कल परसों तक में आप इस फॉर्म को भरने की कोशिश करिए. नाउ व्हाट आर द इंफॉर्मेशन दैट आर बीइंग आस्क्ड इन द डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म दैट we have to see. Now let us see first information what they are asking in the personal information. They have already mentioned this roll number, name and date of birth. You cannot change these information. Now you have to mention your gender, what is your address for correspondence, wherever you are living right now, wo address aapko yahan par bhar dena hai, post office, city, state, district, pin code ke saath mein ye sari information aapko fill karni hai. Now if your permanent postal address is same as your correspondent address, what you have to do, you have to tick mark here, yahan par aapko tick mark kar dena hai. And see, agar dono cheeze different hain to permanent postal address bhi aapko fill karna hai. Now let us see with respect to community, you have to mention your community, whatever community you belong. For example, if you are from general, to write fill general here, or any community certificate you are having वो आप भर सकते हैं यहां पर. और उसका सर्टिफिकेट नंबर आपको यहां फिल करना है, द स्पेस प्रोवाइडेड हियर ऑफ सर्टिफिकेट नंबर आपको यहां डालना है. एंड डेट ऑफ इशू, किस तारीख को वो डेट, किस कौन सी डेट थी जिस तारीख को इस पर्टिकुलर सर्टिफिकेट को इट हैज बीन इशूड. नाउ डिजिग्नेशन ऑफ इशूइंग अथॉरिटी, फॉर एग्जाम्पल बीडीओ इज देयर, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर कुड बी वन ऑफ द इशूइंग अथॉरिटी, या फिर कौन सी अथॉरिटी ने इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट को इश्यू किया है, दैट वी हैव टू फिल इन दिस. नाउ लेट अस सी कि फुल एड्रेस ऑफ इशूइंग अथॉरिटी यू हैव टू फिल द फुल एड्रेस. प्लीज स्टेट वेदर यू बिलोंग टू क्रीमी लेयर और नॉट, इफ यू आर इन द ओबीसी कैटेगरी. तो आपको ये सब चीजें, ये सारी चीजों के बारे में आपको क्लेम करना होगा. देन मैरिटल स्टेटस, वॉट इज योर मैरिटल स्टेटस, यू हैव, आर यू मैरिड और नॉट. या फिर नेक्स्ट इज रेजिडेंशियल स्टेटस, नेशनलिटी क्या है आपकी, सिटीजनशिप स्टेटस क्या है आपका, इफ बॉर्न इन इंडिया यस और नो, प्लेस ऑफ बर्थ क्या है आपका, प्लेस ऑफ बर्थ क्या है, एंड सिटी, टाउन, स्टेट, एवरीथिंग यू हैव टू फिल. नाउ व्हाट इज योर मदर टंग, जो भी आपकी भाषा है, मदर टंग, जो भी आपकी मदर टंग है, सो देयर विल बी सिलेक्टेड सम ऑप्शंस. नाउ फिल दोज ऑप्शंस हियर, आपकी जो भी भाषा है, आपकी मदर टंग है, उसके बारे में आप यहां पर भरेंगे. Have you ever been recommended as physically handicapped or personal with disability candidate in the examination conducted by UPSC in the past? Agar hai, to yes. Agar nahi, to no. Then, now, with respect to this, if you have any kind of disability, then you have to fill that thing. Or candidate with benchmark disability, you have to give the photo identity card of the Aadhaar card or any other card which have been issued, which have been accepted by the UPSC examination. UPSC में जो भी accepted है वो आपको fill करना है. For example, upload a scanned copy of photo identity card या फिर photo identity card to be carried by the candidate in the examination hall. Now let us see with respect to this examination information. Now you have to mention the specific information if you are hailing from Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim and are claiming exemption from appearing in Indian language for paper A, then
यू हैव टू मेंशन, अगर नहीं है तो यू हैव टू सेलेक्ट द लैंग्वेज पेपर कि किस मीडियम में आपको ये लैंग्वेज पेपर आपको देना है. फॉर एग्जाम्पल इफ योर मीडियम इज हिंदी देन यू हैव टू मेंशन इट हियर. देन इन दिस सेक्शन नेक्स्ट थिंग दैट दे आर आस्किंग इज अबाउट ऑप्शनल सब्जेक्ट फॉर पेपर 6 एंड पेपर 7. तो कौन सा ऑप्शनल सब्जेक्ट है? फॉर एग्जाम्पल इफ योर ऑप्शनल इज फिलोसफी, इफ योर ऑप्शनल इज PSIR, व्हाटएवर योर ऑप्शनल इज, यू हैव टू मेंशन इट हियर. देन यू हैव टू मेंशन अबाउट चॉइस ऑफ सेंटर फॉर द एग्जामिनेशन, व्हाटएवर सेंटर यू वांट टू, आउट ऑफ अवेलेबल सेंटर्स यू हैव टू फिल दैट पर्टिकुलर सेंटर व्हिच यू वांट टू अपीयर इन. नाउ डू यू वांट टू चेंज योर सेंटर फॉर मेंस एग्जामिनेशन? हियर ऑल्सो यू हैव टू सी, डू यू वांट टू चेंज योर सेंटर फॉर द मेंस एग्जामिनेशन? एट नाउ यू हैव टू मेंशन कि आपको करना है कि नहीं करना है. विद रिस्पेक्ट टू दैट यू विल हैव टू मेंशन इट हियर. नाउ लैंग्वेज मीडियम फॉर एग्जामिनेशन फॉर पेपर 1 टू पेपर 5 एसे एंड जनरल स्टडीज, फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर चूजिंग एज अ हिंदी एज अ मीडियम सो पुट हिंदी, इफ इंग्लिश इज द मीडियम पुट इंग्लिश. लैंग्वेज मीडियम फॉर एग्जामिनेशन फॉर पेपर 6 एंड पेपर 7, फॉर एग्जाम्पल ऑप्शनल सब्जेक्ट के लिए क्या लैंग्वेज होता है? फॉर एग्जाम्पल वी हैव सीन कि those who are coming from Gujarati and choosing philosophy as optional, तो क्या कर सकते हैं वो लोग? गुजराती में भी अपना ऑप्शनल लिख सकते हैं, है ना? So it is very much allowed in the UPSC examination. Now language medium for interview test, अगर आपने पूरा mains का paper if you have given in the English medium, then also you can choose Hindi as your medium in the interview. और कुछ लोग कहते हैं कि कहीं सर कम number तो नहीं आएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है. If you are able to present your ideas well in any particular medium that you have chosen here, then you will be always be getting marks. That is for sure. इसमें बिल्कुल भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है. Other educational information, what they are asking? They are asking about 10th का information, 12th का exam information, whatever class, division, percentage of marks that you are getting. CGPA क्या है, ईयर ऑफ पासिंग क्या है, सब्जेक्ट क्या है, स्कूल कॉलेज बोर्ड यूनिवर्सिटी क्या है, ऑल ऑफ दोस थिंग्स यू हैव टू मेंशन. नाउ डू यू पजेस द प्रिस्क्राइब्ड एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, प्लीज अपलोड स्कैंड कॉपी ऑफ सर्टिफिकेट. अब यहां पर आपका जो भी सर्टिफिकेट है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का, वो आपको यहां पर अपलोड करना पड़ेगा सर एंड मैम, अपलोड करना पड़ेगा. नाउ विथ रिस्पेक्ट टू पेरेंटल इंफॉर्मेशन, यू हैव टू मेंशन द नेम ऑफ योर फादर, whether फादर इज अलाइव और deceased, यू हैव टू मेंशन दैट. नेम ऑफ मदर, whether मदर अलाइव और deceased, nationality ऑफ फादर, nationality ऑफ मदर, ऑल these बेसिक डिटेल्स यू हैव टू मेंशन. नाउ यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस वेरी फैक्ट दैट हियर इन दिस पर्टिकुलर डाफ 1 द बेसिक इंफॉर्मेशन इज बिंग आस्क्ड. क्या है? सिर्फ बेसिक इंफॉर्मेशन आस्क होती है. नाउ विद रिस्पेक्ट टू डाफ 2, व्हेन यू विल बी क्लियरिंग योर प्रीलिम्स मेंस एग्जामिनेशन, देन यू विल बी फिलिंग योर डाफ 2 देयर. वहां पर क्या है, हॉबीज वगैरह आप आसानी से फिल करेंगे, वहां पर वो पूछा जाएगा, सर्विस की प्रेफरेंस पूछी जाएगी. लेकिन यहां पर डाफ 1 में दीज बेसिक इंफॉर्मेशन आर बींग आस्क्ड, दैट योर मदर्स पोस्टल एड्रेस इज सेम एज फादर्स प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस, एवरीथिंग यू हैव टू मेंशन. फादर का प्रोफेशन क्या है, मदर का प्रोफेशन क्या है, इफ फादर इज इन सर्विस इंडिकेट द पोस्ट हेल्ड बाय हिम, ऑल द पोस्ट हेल्ड बाय हिम यू हैव टू मेंशन. एनुअल इनकम ऑफ योर फादर, एनुअल इनकम ऑफ योर मदर, एवरीथिंग. साल की, यहां पर एक चीज याद रखनी है कि यहां पर साल की इनकम पूछा है, एक साल में कितना इनकम था फादर का और मदर का, एक साल में कितना इनकम था. नाउ विद रिस्पेक्ट टू इफ यू आर फुलफिलिंग दिस क्राइटेरिया दैट 5 acres से ज्यादा आपके पास जमीन है, 1000 square feet एंड अबव रेजिडेंशियल फ्लैट है, ये बेसिकली उन लोगों के लिए है कि जो कि EWS का फॉर्म भरते हैं और उनको ये सारे क्राइटेरिया के नीचे होना होता है. तो अगर आपका ऐसा है, अगर आप EWS के लिए भरते हैं, EWS के लिए भरते हैं, तो जैसे अगर आप इन सारे क्राइटेरियाज को फुलफिल करें तो आप तो EWS है ही नहीं, तो अगर हैं तो उस तरीके से आपको यहां पर फुल करना है. नाउ हैव यू एवर बीन एम्प्लॉयड, आपकी सारी एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स के बारे में यहां पर पूछा जाता है. हैव यू एवर बीन डिबार्ड बाय द यूपीएससी बाय एनी ऑफ इट्स एग्जामिनेशन, हाउ मेनी टाइम्स यू हैव अपीयर्ड एट द सिविल प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन सो फार इंक्लूडिंग करंट एग्जामिनेशन, एवरीथिंग. कितनी बार आपने अपीयर किया है आपको मेंशन करना है यहां पर. और इस पर्टिकुलर केस में आपको जब जब आपने फिल किया है, अपने फॉर्म भरा है, अटेम्प्ट दिया है, उसके रिगार्डिंग आपको रोल नंबर लिखना है. कभी कभार ऐसा होता है सर एंड मैम कि दैट वी डू नॉट रिमेंबर आवर रोल नंबर्स व्हेन वी अटेम्प्टेड द पेपर, कभी कभार ऐसा होता है. तो क्या करना है कि यहां पर 0 फिल करके आगे बढ़ना है, 0 फिल करना है, बिकॉज दे हैव मेंशन इफ यू डू नॉट रिमेंबर योर रोल नंबर इंटर 0, इफ यू डू नॉट रिमेंबर योर रोल नंबर इंटर 0. Now, have you ever accepted allocation to the service post on the basis of civil services examination held in earlier? अगर आप selected हो
तो आपको ये इन सब चीजों के ऑप्शन को चूज करना है, और फिर उसके बाद यूपीएससी का कोई और एग्जामिनेशन आपने चूज किया है सेव करना है और कंटिन्यू करना है। एंड विद रिस्पेक्ट टू आपको जो डॉक्यूमेंट जो यहां पर अटैच करने हैं, दोज डॉक्यूमेंट आर स्कैंड कॉपी ऑफ प्रूफ ऑफ डेट ऑफ बर्थ, फॉर एग्जाम्पल 10th की मार्कशीट हो गई, फॉर एग्जाम्पल आपको स्कैंड कॉपी ऑफ सर्टिफिकेट इन सपोर्ट ऑफ क्लेम ऑफ SC ST OBC इसके बारे में अपलोड करना है, अगर कोई और सर्टिफिकेट है पर्सन विद डिसेबिलिटीज का, ऑल दीज डॉक्यूमेंट, फॉर एग्जाम्पल सर्टिफिकेट ऑफ ग्रेजुएशन, ऑल दीज डिटेल्स वट एवर यू हैव फिल्ड अपवर्ड्स, जो आपने ऊपर भरा है, ऑन द बेसिस ऑफ दैट यू हैव टू फिल ऑल, यू हैव टू अपलोड ऑल दीज डॉक्यूमेंट्स एज वेल। उसके बाद क्या करना है, नाउ द नेक्स्ट वेरी स्टेप इज यू हैव टू डू द पेमेंट एस्पेक्ट, जो भी पैसे हैं वगैरह हैं, जो भी एस्पेक्ट है यू हैव टू फुलफिल दैट, एंड दिस इज हाउ यू आर फुलफिलिंग दिस दीज डाफ डिटेल्स, दीज डाफ डिटेल्स। आफ्टर फुलफिलिंग दिस इट विल लुक लाइक, इट विल लुक लाइक, इट विल लुक लाइक दिस। फॉर एग्जाम्पल इफ आपका डाफ जब आपने भर लिया है तो ये इस तरीके से दिखेगा कि रोल नंबर, नेम, ईमेल और आपका मोबाइल नंबर, आपका डेट ऑफ बर्थ क्या था, एज रिलैक्सेशन क्लेम था कि नहीं था, एड्रेस ऑफ करस्पॉन्डेंस क्या था, एंड इफ दिस एड्रेस ऑफ करस्पॉन्डेंस वॉज सिमिलर टू द परमानेंट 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 एड्रेस, सो विथ रिस्पेक्ट टू दैट यू हैव टू मेंशन दैट। Now with respect to gender, martial status, everything will come here. You check down, check the all the details which have been filled by you are same or not. Check that, the check in the proper manner ki all the document that you have uploaded are correct. Everything of that sort, because this DAF one is very very basic one, you have to fill that. Do not wait till 12th July, kyunki ho sakta hai ki us din website down ho aur aap किसी कारणवश आप अपना डैफ फिल ही ना कर पाए, अपलोड ही ना कर पाए, तो कोशिश करेंगे कि पहले ही आप ये डैफ आप भर लें। और किसी भी तरीके का कोई प्रॉब्लम है तो यू कैन ऑलवेज पुट इन द कमेंट सेक्शन इन द यूट्यूब, आप यहां पर कमेंट सेक्शन में आप बिल्कुल अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में बताएंगे, और जो भी प्रॉब्लम्स होगा तो हम लोग इंस्टेंटेनियसली उसको रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। बट डू दैट, फिल दिस फॉर्म, दिस इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट, यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस कि कोई भी डॉक्यूमेंट, कोई भी चीज जो है ये जो डैफ फॉर्म के बारे में है वो सब अच्छे से भरनी है, सारी डिटेल्स करेक्ट होनी चाहिए। एंड इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट यू कैन ऑलवेज आस्क इन द कमेंट सेक्शन बिलो। सो थैंक यू एवरीवन एंड स्टार्ट फिलिंग योर डैफ डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म। थैंक यू सो मच।